कैप्टन 2 सिलेंडर है, सादा है, बहुत बढ़िया ट्रैक्टर है। इसकी एजेंसी कहाँ मेरठ में? मेरठ में एजेंसी कहाँ है इसकी? कहाँ? अच्छा, तो वहाँ जाऊँगा फिर। बहुत अच्छा ट्रैक्टर है, बहुत प्यारी आवाज़ है, 2 सिलेंडर है, 280 28 HP कितना है ये पता नहीं। बहुत अच्छा ट्रैक्टर है, कैप्टन 2 सिलेंडर, ना बड़ा ना छोटा, देखो कितना प्यारा है। रोक पतम्मा।